Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope you all are fine and staying safe and happy. I am your GK teacher, social study teacher, Ms. Farheen, and I welcome you all to your social study class. My dear students, as you know that we are on unit number 3, state and government, and today I am going to deliver its 7th lecture. So in today's lecture, students will be able to describe the functions of political parties in a democratic system. सो माई डियर स्टूडेंट्स, पोलिटिकल पार्टीज का क्या रोल होता है, क्या इंपॉर्टेंस होती है डेमोक्रेसी में, टूडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट दैट. सो लेट्स स्टार्ट विद एन एक्टिविटी. सो माई डियर स्टूडेंट्स, वट यू नीड टू डू इज, टीचर्स बी वेरी केयरफुल फॉर दिस एक्टिविटी, तमाम इंस्ट्रक्शन को गौर से सुने एंड देन कंडक्ट दिस एक्टिविटी इन द क्लास. अरेंज इलेक्शन फॉर क्लास रिप्रेजेंटेटिव. Ask students to forward their names who wanted to be class representatives. Ask candidate students to present their plan which they will implement when they win the elections. After the presentation, ask remaining students to vote for candidates they wanted to select. So my dear students and teachers, what you need to do is, pehle aap students se kahein ki wo jo jo bhi election mein part lena chahte hain, put forward their names. Uske baad ask them to, jo jo candidates select hote hain, ask them to make their manifesto. Okay, when they will be elected, what they will do, what they will be their aims and policies. So let me help you out with the manifesto or the aims and policies. My plan: I will facilitate my fellows by listening to their problems, bridge the gap between all the students, arrange group activities indoor and outdoor. I will make sure that every one of you play their part in betterment of class. So my dear students, this will be my manifesto if I will win the elections. ठीक है, अगर मैं elections को win करती हूँ and I will be the class representative, तो मेरा काम ये होगा कि मैं तमाम students जो हैं उनके दरमियान जितने भी gap या जितनी भी दूरियाँ हैं उनको ख़त्म कर दूँ. इसके अलावा मैं हर किसी की problems को सुनूँ और उनको solution जो है उनको दूँ. इसके अलावा मैं activities जो है वो arrange करवाऊँगी teachers से, indoor या outdoor, और इसके अलावा हम class की betterment के लिए सब मिल के काम करेंगे. सो इस तरह से स्टूडेंट्स को जो है बकअप करें कि वो अपने मैनिफेस्टो या अपने एम्स एंड पॉलिसीज जो हैं वो प्रिपेयर करें और उसको क्लास के साथ डिस्कस करें, और उसके बाद जो है टीचर क्लास में इलेक्शंस कंडक्ट करवाएं और स्टूडेंट्स जो है वो अपने पसंद के रिप्रेजेंटेटिव को सिलेक्ट करें. क्विकली पॉज द वीडियो, मेक द प्लान एंड देन कंडक्ट द इलेक्शंस. आई होप एवरीबडी हैज डन इट. आपने अपने क्लास रिप्रेजेंटेटिव को सिलेक्ट किया अकॉर्डिंग टू द एम्स एंड रूल्स दैट ही हैज told you. Okay, my dear students, now is the time to look at the Islamic perspective. So, according to a hadith, be with the group or general public. Allah's hands rest upon the group, and those who split away from the group are condemned to eternal hell. So, my dear students, hadith में भी आता है, दोनों हदीस हैं जिसके जिसमें हमें ये बताया जा रहा है कि हमेशा हमें लोगों के साथ ग्रुप्स में रहना चाहिए. अकेले जो है इंसान हमेशा भटक जाता है. इस वजह से हमेशा लोगों के साथ मिलजुल कर रहें, क्योंकि इस तरीके से आप नई चीज़ें सीखते हैं, आपको अपनी गलतियों को सुधारने का मौका मिलता है. और जो शख्स भी अकेला हो जाता है या अकेले रहने की कोशिश करता है वो भटक जाता है. सो माई डियर स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स क्विकली रिफ्रेश द नॉलेज. व्हाट इज अ पोलिटिकल पार्टी? क्विकली थिंक, हमने ये पहले पढ़ा हुआ है. व्हाट इज अ पोलिटिकल पार्टी? वेरी गुड. अ पोलिटिकल पार्टी इज अ ग्रुप ऑफ मेंबर्स हु शेयर द सेम आइडियोलॉजी. ओके, how political parties formed? When different people from the public are sharing the same ideology, they form a party. Okay, you may have heard the names of different political parties from your parents. Which political party do your parents support? So aapne mukhtalif political parties ke naam sune honge, aap news mein bhi dekhte honge. So aapke parents kaun si political party ko support karte hain? Quickly tell me. Very good. Okay, now let's quickly move forward. Now I request you all to please open page number 36 in your social fight books. I hope everybody has opened the page. Now let's start the reading. Put your fingers where I will read. Leader, community, citizens. Function of political party in democratic system. Political parties are the key elements of a democratic system. They provide linkage between the government and the public. The political parties find out the problems and needs of people and then make their manifesto according to it. So my dear students, political parties jo hain ye ek democratic system ke liye bahut important hain, kyunki jitne bhi candidates ek political party mein hote hain wo general public mein se hi aate hain.
तो इसी तरह से उनको जनरल प्रॉब्लम्स का पता होता है जो मुख्तलिफ एरियाज में होती हैं, उनको मद्देनजर रखते हुए पॉलिटिकल पार्टीज अपना मैनिफेस्टो यानी कि एम्स और प्रिंसिपल्स जो हैं उनको बनाते हैं. वी कैन से दैट दे डिपेक्ट पब्लिक ओपिनियंस थ्रू देयर मैनिफेस्टो, यानी कि हम ये भी बात कह सकते हैं कि उनके मैनिफेस्टो में असल में पब्लिक की जो प्रॉब्लम्स हैं या जो पब्लिक का नजरिया है वही जो है हमें देखने को मिलता है. The parties provide options to the people to choose among different candidates having different manifestos. The parties select their candidates for elections from common people who present their party. The people vote and elect the candidates of their own choice. The party whose candidates won a large number of seats forms the government. So my dear students, जितनी भी parties हैं वो अपने candidates को मुख्तलिफ जगहों से खड़ा करती हैं और उसके बाद लोग select करते हैं अपनी पसंद के candidate को. The person who gets the maximum votes is elected from that area. ठीक है, इस तरीके से जनरल इलेक्शंस के थ्रू जो है वो पार्टीज के मुख्तलिफ मेंबर्स जो हैं उनको वोट पड़ते हैं और जिस पार्टी के कैंडिडेट सबसे ज्यादा सीट्स विन करते हैं दैट पार्टी मेक्स द गवर्नमेंट. दिस गवर्नमेंट इंप्लीमेंट्स रूल्स रूल ऑफ लॉ एंड ऑल्सो फुलफिल्स द प्रोमिसेस दैट दे मेड विद द पब्लिक इन देयर मैनिफेस्टो. द रिमेनिंग पार्टीज विद parties who could not secure enough seats to form government becomes the opposition. The purpose of opposition parties is to watch over the policies and governance of ruling party. It is way of check and balance on working of the government. They oppose government policies that are not in favor of public. So my dear students, जब government बन जाती है तो government का काम होता है कि वो rules और laws को implement करे, इसके अलावा मुल्क को govern करे, जो उन्होंने manifesto के through वादे किए थे लोगों से उन तमाम वादों को पूरा करे, और जो लोग या जो parties जो हैं वो win नहीं करती हैं elections, वो opposition बनाती हैं. और opposition का काम क्या होता है कि वो government के ऊपर नज़र रखे कि क्या उनकी जो policies हैं वो local people के लिए ठीक हैं या नहीं, और अगर उनको कोई भी प्रॉब्लम लगती है गवर्नेंस के अंदर तो वो उसको ऑब्जेक्ट करते हैं, उसको अपोज करते हैं. इस तरह से एक चेक एंड बैलेंस रहता है गवर्नमेंट के कामों में और एक सक्सेसफुल और पीसफुल तरीके से कंट्री जो है वो रन होता है. ओके माय डियर स्टूडेंट्स, फॉर टुडेज रैप अप, पॉलिटिकल पार्टीज आर अ ब्रिज बिटवीन द पब्लिक एंड गवर्नमेंट. सो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो एक ब्रिज है जो कि गवर्नमेंट और लोगों के दरमियान में गैप को पूरा करती है. ठीक है, बिकॉज वाई दिस इज सो, क्योंकि जो कैंडिडेट्स हैं पॉलिटिकल पार्टीज के वो भी आप लोगों में से ही आते हैं, जनरल पब्लिक में से ही आते हैं, और फिर इस तरीके से जब गवर्नमेंट बनती है तो वो इस गैप को पूरा करते हैं, वो पब्लिक की आवाज जो है गवर्नमेंट तक पहुंचाते हैं और इस तरीके से पब्लिक के मसाइल जो हैं वो हल किए जाते हैं. ओके माय डियर स्टूडेंट्स, फॉर प्रैक्टिस यू कैन डाउनलोड दिस वर्कशीट फ्रॉम द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो दिस वीडियो और यू कैन गेट इट इन प्रिंट फॉर्म बाय योर टीचर. राइट डाउन योर नेम एंड डेट. सिलेक्ट एनी ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी ऑफ पाकिस्तान हु वर्क्ड इन गवर्नमेंट, जिसने गवर्नमेंट में काम किया है, ओनली दैट पॉलिटिकल पार्टी. सर्च आउट देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस इन द डेवलपमेंट ऑफ कंट्री, लिस्ट डाउन देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस एंड हाउ इट बेनिफिट्स द कंट्री एटलीस्ट 5. सो माय डियर स्टूडेंट्स, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को ऑफ योर ओन चॉइस आपको सिलेक्ट करना है, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि उसने गवर्नमेंट जो है वो बनाई हो, गवर्नमेंट में काम किया हो. इट कुड बी एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑफ योर चॉइस. उसके बाद उसने क्या क्या कॉन्ट्रीब्यूशन की है, क्या क्या डेवलपमेंटल वर्किंग की है कंट्री में, आपने वो 5 लिखनी है और उससे आपको क्या बेनिफिट हुआ ये भी आपने लिखना है. सो पॉज द वीडियो एंड क्विकली फिनिश इट. आई होप यू हैव डन इट. नाउ लेट्स क्विकली मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स द होमवर्क. फॉर होमवर्क यू विल डू रिसर्च एंड एनालिसिस नंबर 3. सर्च आउट द मैनिफेस्टो of your favorite political party and write it down in your notebook and also give reason for your support. So my dear students, now a very interesting thing, aapki jo favorite political party hai or your parents favorite political party, uska kya manifesto hai, aapko ye search out karna hai. That is very easy, just google it and you can find it out. Us manifesto ke points jo hai, aapne 5 points jo hai, write it down in your notebook and in few lines give reason ke aap is political party ko kyun support karte hain. मैनिफेस्टो को मद्देनजर रखते हुए आपने जो है अपना रीजन जो है उसको नोट डाउन करना है. दिस विल बी योर होमवर्क एंड यू विल आल्सो डू क्वेश्चन नंबर 8 फ्रॉम एक्सरसाइज बी. हाउ पॉलिटिकल पार्टीज आर की एलिमेंट्स ऑफ अ डेमोक्रेटिक कंट्री. जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री का कैसे हिस्सा है, यू हैव टू राइट इट डाउन. एंड इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस इंटरडिपेंडेंस बिटवीन फेडरल प्रोविंशियल एंड लोकल गवर्नमेंट्स इन पाकिस्तान.
Until then, keep everybody around you safe. Have a good day. Thank you so much, and Allah Hafiz.